क्या आपने कभी ऐसा नोटिस किया है कि आपकी रात की नींद ठीक से पूरी ना होने पर, या फिर मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट स्किप करने पर, या फिर धूप में लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करने पर आपको सर में बहुत तेज दर्द उठ पड़ा हो? तो हो सकता है कि आपको माइग्रेन की समस्या हो। माइग्रेन एक बहुत ही कॉमन बीमारी है जो कि 15 से 20% आबादी में देखा जाता है। माइग्रेन का ये सर दर्द अमूमन आधे सर या कभी कभी पूरे सर में होता है। दर्द के साथ जी मचलाना, उल्टी आना, लाइट और आवाज से इरिटेशन होना, जिसे हम कहते हैं फोटोफोबिया या फिर फोनोफोबिया। माइग्रेन का ये सर दर्द 3 घंटे से लेकर 72 घंटे तक भी रह सकता है। माइग्रेन का ये सर दर्द कुछ स्पेसिफिक प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स की वजह से हो सकता है जो कि पेशेंट टू पेशेंट वेरी भी कर सकते हैं, पर खास तौर पर फास्टिंग यानी कि ब्रेकफास्ट स्किप करने की वजह से, लॉन्ग ट्रैवलिंग की वजह से, बहुत ज़्यादा देर तक धूप में रहने की वजह से, या फिर नींद में डिस्टर्बेंस होने की वजह से माइग्रेन का ये दर्द देखने को मिल सकता है। ऐसे में ज़रूरी है कि पेशेंट वो स्पेसिफिक फैक्टर आइडेंटिफाई करे जिसकी वजह से उनको माइग्रेन के दर्द हो रहे हैं और उसको रेक्टिफाई और अवॉइड करने की कोशिश करे।